हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। डीएन मेडिकल में आपका स्वागत है। चलिए, आज मैं मोन्टापार एलसी टेबलेट लेकर आए हैं। यह किस बीमारी में दिया जाता है, आज मैं इसके बारे में आप सभी के बीच रिव्यू करने जा रहे हैं। तो पहले मैं बीमारी के बारे में बताते हैं कि किस बीमारी में ये दवाई को दिया जाता है। चलिए, तो ये जो है या बीमारी में जैसे आपको एलर्जी हो गया है, जैसे कोई चीज़ रिएक्शन हो गया है, उसमें आप इस दवाई को दें। जैसे पित्ती उछल रहा है, बहुत दिनों से पित्ती दाना दाना नहीं छूट रहा है, तो वो पित्ती दाने दाने में भी ये काम करता है। तो जैसे आपको सर्दी हो गया है, कहीं का पानी पी लिए हैं, डस्ट उड़ गया है, नाक में चला गया है, तो उससे एलर्जी हो गया है, उससे आप छींक रहे हैं, खांसी हो रहा है और सर्दी भी हो रहा है, तो आप इस दवाई को लें। ये बहुत अच्छा काम करता है। जैसे किसी भी प्रकार का एलर्जी रिएक्शन, जैसे दवाई खा लिए हैं, रिएक्शन हो रहा है, पित्ती उछल रहा है, दाना दाना हो रहा है, तो आप इसको लें, बहुत अच्छा काम करता है। मोन्टापार एलसी का यही काम है कि किसी भी प्रकार का शरीर में रिएक्शन होना, पित्ती दाना होना, शरीर में खुजलाहट होना, दाद दिनाय, खाज खुजली, इस सारे बीमारी में यह दवाई का प्रयोग किया जाता है और अच्छा काम करता है। यह बहुत अच्छा काम करता है। मोन्टापार एलसी, इसका मोन्टापार एलसी नाम है। तो ये इतना बीमारी में काम करता है। जैसे कोई कपड़ा या किसी घास में गए तो रिएक्शन हो गया, पित्ती उछल गया, कहीं हम कोई पेड़ छू लिए, जैसे एक पेड़ होता है, तो वो पेड़ छूने के बाद समूचा देह में आपको पित्ती उछल जाएगा, घाव हो जाएगा, दाना दाना हो जाएगा, पूरा शरीर अस्त व्यस्त की तरह हो जाता है, तो भी आप इस दवाई को लें तो बहुत अच्छा काम करता है। तो चलिए, ये जो है रिएक्शन रोधी, एलर्जी रोधी दवाई है, जो कि ये रिएक्शन को काटता है और शरीर को स्वस्थ बनाता है। तो चलिए, मैं ये बीमारी के बारे में बताए। जैसे पेशाब कर रहे हैं, मल त्याग कर रहे हैं, तो खुजलाहट हो जाता है, शरीर में दाना दाना हो जाता है। जैसे कोई भी लेडीज़ को भी ऐसा होता है कि दाना दाना हो जाता है, तो रिएक्शन कर जाता है, तो नोचने लगता है, दाना दाना हो जाता है, तो आप इस दवाई को दें तो बहुत अच्छा काम करता है, बहुत अच्छा काम करता है। तो चलिए, ये बीमारी के बारे में बताए। अब इसका हम क्या क्या इसमें दवाई मिला के बनाया गया है, इसके बारे में हम बता रहे हैं। देखिए, इसमें मोन्टलूकास्ट, सोडियम और लिवोसिटर्जिन, सबसे बड़ा रोल है ये मोन्टलूकास्ट और ये लिवोसिटर्जिन, ये दो को जो मिलाया गया है बहुत अच्छा काम करता है। किसी भी प्रकार का एलर्जी को ठीक कर देता है। किसी भी प्रकार का शरीर में दाना दाना है या दिनाय है या खुजली हो गया है, बहुत नोच रहा है, तो ये तुरंत काम करता है। और इसमें देखिए, ये हाइड्रोक्लोराइड जो है, ये तो वाटर पानी तानी का बात है। ये टेबलेट आईपी इंडिया फार्मेसी का बनाया गया है। तो चलिए, ये कंपोजिशन हम बताए। अब मैं इसका डोज बताता हूँ कि ये डोज इसमें कैसे लेना है। तो इसका डोज है एक सुबह एक शाम लेने का। तो आप अगर देखिए कि हमारे शरीर में पित्ती कितना तेज है, कितना ज़्यादा है, अधिक है, तो आप इसको एक सुबह एक शाम लें तो बहुत अच्छा काम करता है। और पित्ती को ठीक कर देगा, एलर्जी को ठीक कर देगा, शरीर में किसी प्रकार का दाना दाना हो रहा है तो उसको भी ठीक कर देगा। तो ये मोन्टलूकास्ट का ये काम है, रिएक्शन काटना, सर्दी खांसी को भी ठीक कर देना। तो चलिए, अब मैं इसका जो है क्या रेट है, कहाँ मिलेगा, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी है, मैं इसके बारे में भी
आपके साथ में बात रखेंगे। ये मोन्टलूकास्ट मोन्टापार जो है ये एलर्जी काटने का दवाई है। तो ये एलर्जी तो होगा ही नहीं, जैसे रिएक्शन तो करेगा नहीं। बाय द वे अगर रिएक्शन कर जाता है तो इस दवाई को आप छोड़ दें और दूसरा दवाई लें। तो ये दवाई रिएक्शन काटने का चीज़ है, काटता नहीं है, रिएक्शन होता नहीं है। तो चलिए अब जो है इसका क्या प्राइस है, देखिए इसका प्राइस है 150 रुपये, 51 रुपया है इसका प्राइस। देखिए इसका जो है प्राइस 151 रुपया है। तो चलिए ये बहुत अच्छा दवाई है एलर्जी रोधी का। जैसे बुखार हमको लग गया है बहुत दिनों से, उसमें सर्दी एलर्जी हो रहा है, खांसी हो रहा है, तो आप उसके साथ में भी इस दवाई को दें, बहुत अच्छा काम करता है। अब दोस्तों रहा कि यह दवाई बिना डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं या नहीं। ले सकते हैं, लेकिन अपना शरीर को देखते हुए कि हमें हुआ क्या है, हमको ये चाहिए या नहीं चाहिए, या किसी डॉक्टर की सलाह में लें। ये अगर आप अपना शरीर को देख रहे हैं कि बहुत तेज़ी से पित्ती उछल गया है, दना दना हो गया है, सर्दी खांसी हो गया है, तो आप इस दवाई को ले सकते हैं सुबह शाम। लेकिन किसी डॉक्टर की परामर्श में लें तो बहुत अच्छा रहता है। तो चलिए इसके बारे में, ये मोन्टलूकास्ट के बारे में सारा चीज़ हम बताए। तो मेरा DN मेडिकल चैनल है, आप लोग सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइटम को दबा देंगे, लाइक कर देंगे, तो पहला वीडियो जो भी मेडिसिन के बारे में हम बताएंगे सारे वीडियो आपके पास जाएगा पहले। तो चलिए ये पैकिंग देखिए, ये पैकिंग, इस पैकिंग को कहता है आलू पैकिंग। ये आलू पैकिंग में बनाया गया है। तो और इसमें 10 टेबलेट का एक स्टिप है, 10 टेबलेट का एक स्टिप बनाया गया है, जो कि आप एक सुबह एक शाम ले सकते हैं। कोई कष्ट नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लेंगे। वो अपना आधार से ये सारे दवाई को बताएंगे, किस तरह से दवाई को लेना है, कैसे लेना है। तो डॉक्टर डोज बताएंगे, हर चीज़ बताएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर देंगे। थैंक यू, धन्यवाद।